दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी इतना विशाल है कि उसे देखकर आसमान भी छोटा लगने लगता है। हम बात कर रहे हैं माउना लोआ की, जो हवाई में स्थित है और धरती का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी माना जाता है। इसका आकार इतना बड़ा है कि अगर इसे समंदर के नीचे से नापा जाए तो यह एवरेस्ट से भी ऊंचा निकलता है। माउना लोआ ने पिछले 7 लाख सालों में कई बार फटकर पूरे इलाके का नक्शा बदल दिया है और इसकी एक ही विस्फोट की ताकत पूरे शहर को कुछ ही मिनटों में राख बना सकती है। दुनिया के सबसे शांत लगने वाले समंदर के बीच छुपा यह विशाल राक्षस आज भी धरती के अंदर उबल रहा है।